हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जेडेक्स सिरप के बारे में। जिस किसी व्यक्ति को सूखी खांसी आती है उसमें यह बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। इसका कूलिंग इफ़ेक्ट खराश, खांसी आदि में बहुत जल्दी राहत देता है। मार्केट में यह बहुत आसानी से हर मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है। बात करें इसके प्राइस की तो यह 191 रुपये में मिल जाती है। धन्यवाद।